किसी को रोस्ट करके कंटेंट नहीं बना रहे हैं जो तुम लोग कर रहे हो, ये चीज। तो बात करते हैं लक्ष्य चौधरी के बारे में। तो हाल ही में लक्ष्य चौधरी ने क्यूटी मेहंदी रत्ता को रोस्ट किया था और वीडियो तो आप सभी लोगों ने देखी होगी। तो इसी का रिप्लाई देते हुए मेहंदी रत्ता ने ये कहा, बोलनी थी कि अगर हम लोग फॉलोअर्स गेन कर रहे हैं, फेम गेन कर रहे हैं, ऑडियंस आ रही है, जो भी है, तो जो कर रहे हैं खुद का कर रहे हैं। एटलीस्ट किसी को रोस्ट करके कंटेंट नहीं बना रहे हैं जो तुम लोग कर रहे हो, ये चीज ध्यान रखो। कोई तीसरा इन्वॉल्व नहीं है, जो कर रहे हैं खुद कर रहे हैं, जोक्स कर रहे हैं, अपने ऊपर रिलेट कर रहे हैं, दूसरों पे कर रहे हैं, जो मर्जी, किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रहे। तुम्हारी तरह तुम्हारा जरिया है पैसा कमाने का, हमारा नहीं।